बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। मैं हूं शेख अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, आज हम एक और डेयरी फार्म पे मौजूद हैं। उनके ऑनर हमारे साथ हैं, उनसे आपकी मुलाकात करवाते हैं और उनसे पूछते हैं कि ये काम करते हुए कितना अर्सा हो गया। अस्सलाम वालेकुम सर जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है सर? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक ठाक। सर, सबसे पहले तो अपना नाम और अपने फार्म की लोकेशन बता दें। हाँ जी, मेरा नाम मोहम्मद साजिद कांजू है माशाल्लाह। और मेरा जो फार्म है ये जहानिया, हमारा डिस्ट्रिक्ट खानेवाल है, तहसील जहानिया में लगती है। हमारे गांव का नाम चक नंबर 114 टेनार। 114 टेनार। जी जी, ठीक हो गया सर जी। डेयरी फार्मिंग का काम करते हुए कितना अर्सा हो गया? मुझे सर डेयरी फार्म का काम करते हुए तकरीबन 2 साल हो गए हैं। अच्छा, माशाल्लाह। और तो सर 2 साल में इस काम को कैसा आपने पाया? मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह इसमें बहुत मज़ा आ रहा है, माशाल्लाह। क्योंकि इसमें मेहनत ज़्यादा है और जिस काम में मेहनत ज़्यादा होती है उसका आउटपुट भी उतना ज़्यादा होता है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा सर, आप वीडियो से पहले अभी आप बता रहे थे कि आपने बछड़ा फार्मिंग भी इसके साथ की थी। जी जी, हमने तकरीबन 23 बछड़े लिए थे। क्योंकि हम आजकल सोशल मीडिया का दौर है, लोग हमें यूट्यूब पे हम सुनते थे, लोग हमें बताते थे कि जी हमने 5 बछड़ों से इतने पैसे कमाए, 5 बछड़ों। मैंने कहा यार इसका एक्सपीरियंस करके देखते हैं। जी जी। तो हमने 23 बछड़े लिए थे और 3 माह का ड्यूरेशन हमने रखा था। तो मेरा ख्याल था कि 3 माह में हम कवर कर जाएंगे, लेकिन वो 3 माह में हम कवर नहीं कर पाए। तकरीबन हमें 6 माह लग गए हैं। अच्छा। तो 6 माह में मुझे वो रिजल्ट नहीं मिला जो मुझे डेयरी फार्म में यहाँ से डेयरी से आया है। सही है। फैटनिंग में मुझे इतना रिजल्ट नहीं मिला। सही है। यानी कि आपके मुताबिक फैटनिंग फार्म से बेहतर डेयरी फार्म है। तो सर इसकी वजाहत से बताएं ना कि डेयरी फार्मिंग को बेहतर क्यों समझते हैं आप? डेयरी फार्म की वजाहत मैं आपको ये बता देता हूँ कि मैं आपको एक सादा सी बात बताता हूँ। जी जी। जो गाय मैंने 2 साल पहले ली थी जी, अब उसके 2 बछड़े हैं या 2 बछड़ियां हैं। ठीक है, ठीक है जी। अब जो 2 गाय एक मैंने ली थी तकरीबन 4 लाख की, अब उसके मार्केट वैल्यू जो है 8 लाख हो गई है। माशाल्लाह, बिल्कुल दुगनी वो हो गई है। और पीछे जो उसके बछड़े बछड़ियां हैं तकरीबन 2 साल में एक आ गया है। ठीक है, तो वो हो गए। उसकी भी कीमत लगाए 1.5 लाख, तो वो भी बिल्कुल बिल्कुल। तो इस हिसाब से मेरी जो गाय है आज मुझे वो 10 लाख पड़ गई, 10 लाख की है। क्योंकि 2 बछड़े भी अगर 1.5 लाख के लगाएं तो साफ ज़ाहिर है इतना। अब एक बछड़ा है जो है उसको आप 3 माह में जितना मर्जी खिला लें, ऐसा ही है, जितना मर्जी खिला लें वो आपको जो है ना उतना प्रॉफिट उतना देगा जितना डेयरी की गाय जो आपको। जी जी। और इसके अलावा इसके जो एक्सपेंस हैं वो दूध से निकल जाते हैं। अगर एक गाय आपको 20 लीटर दूध देती है तो 20 लीटर दूध आज के हिसाब से तकरीबन आपका बन जाता है तकरीबन 2000 का। जी जी। और एक गाय मैक्सिमम कितना खा जाएगी? 1500 खा जाएगी एक डेली का, इससे ज्यादा नहीं खा सकती। बिल्कुल बिल्कुल। तो मुझे जो है सबसे ज्यादा प्रॉफिट इसमें नजर आता है डेयरी के काम में। ठीक हो गया। तो सर जब आपने स्टार्ट किया था डेयरी का काम, जी जी, कितने जानवरों से स्टार्ट किया था? मैंने तकरीबन, मेरे पास कोई जानवर नहीं था, मैंने सारे परचेज किए हैं। अच्छा, सारे परचेज किए हैं, मार्केट से लिए हैं। 3 माह में मैंने अपनी परचेजिंग मुकम्मल की है। तो मेरे पास तकरीबन 9 गायें हैं। जब आपने फर्स्ट टाइम स्टार्ट किया था तब आपने 9 गायें ली थी? जी जी। ठीक है। आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास 15 से 20 गायें हैं माशाल्लाह। और इसके मैंने बहुत ज्यादा रिजल्ट्स देखे हैं, क्योंकि ये जो है तकरीबन दुगनी कीमत में जा गए माशाल्लाह। 2 साल के अंदर आपने इन जानवरों को डबल भी कर लिया और अपनी ये कीमत भी बढ़ा दी है। कीमत भी बढ़ा ली है। अच्छा, कीमत बढ़ाने की वजह क्या कि मतलब ये जैसे सुआ बढ़ाते हैं कीमत बढ़ती है या इसका क्या वो है? सर मार्केट देखे ना, आज की जो मार्केट है चल रही है वो आप देसी भी गाय ले लेना वो आपको 2 लाख से कम नहीं मिलती। ऐसे ही है। और मेरे पास अल्हम्दुलिल्लाह सारी ब्रीड बहुत अच्छी है और ये कम से कम मुझे 6 या 7 लाख की एक गाय है। जब मैंने ये परचेज की थी तो उस वक्त 3 साढ़े 3 लाख की एवरेज थी मार्केट वैल्यू। अब मार्केट वैल्यू बढ़ गई है। अब मार्केट वैल्यू बढ़ गई है। ऐसे ही। इस वजह से जो है ये इनकी कीमत भी दुगनी हो गई है और इनके बछड़े मुझे बच गए हैं। ठीक है, जबरदस्त। अच्छा सर, अब हमारे जो देखने वाले न्यू व्यूअर्स हैं, जी जी, अगर कोई भाई 3 या 4 गायें ये रख के इस काम को स्टार्ट करना चाहे तो उसके बारे में बताएं कि कितनी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए और क्या उनको खाने पीने का क्या एक तरीका कार है वो बताएं। सर जी, बात ये है कि आप गायें लें अच्छी,
ठीक है। अगर आपने 3 या 4 लेनी है, ठीक है। अच्छी गाय मिनिमम उसकी जो एवरेज हो 18 से 20 होनी चाहिए। 18 से 20 किलो दूध देती हो? जी जी, ठीक दिन है। में। ठीक है। क्योंकि अगर कम वाली लेंगे, क्योंकि उस हिसाब से वनडे की रेट भी बढ़ रहे हैं। ऐसे ही है। बाकी आपने खुश्क चारा मतलब सैलेज है, उसके रेट भी आज देख लें 750 700 पर केजी। जी जी बिल्कुल, इतना है बिल्कुल। तो अगर आप लो रेट वाली लेंगे, कम दूध वाली लेंगे, तो फर्क सिर्फ 1 लाख का होगा। लेकिन उधर से आपको जो है ना वो नुकसान आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि गाय मैक्सिमम 20 केजी खा जाती है सैलेज। एक दिन में एक गाय 20 केजी सैलेज खाएगी पूरे दिन के अंदर? हाँ जी। ठीक है। और अगर वो 20 केजी खा के आपको जो है 20 लीटर दूध दे देती है, तो आपका वंडा जो है, वंडा मैक्सिमम 3 या 4 किलो 4 किलो वंडा हो गया आ जाएगी पूरे दिन में। तो बाकी जो है आप प्लस 7 के अंदर तूड़ी 2 किलो 2 किलो तूड़ी उसमें। इसके अलावा कोई और चीज देने की जरूरत कोई और नहीं? चीज देने की जरूरत, जानवर फुल हो जाएगा? फुल हो जाएगा। हाँ, एक्स्ट्रा कोई चीजें अगर मिनरल वगैरह हैं, हाँ जी, हाँ जी, वो अच्छी चीजें हैं जो आप बेहतर समझते हैं, मिनरल वैसे देने भी चाहिए। इसके अलावा मैं तो ज्यादातर ये जो ऑयल है, तेल सरसों का, वो यूज करता हूँ। उससे जो है ये इनका जो अंदर का डाइजेशन सिस्टम है वो भी अच्छा होता है। मीठा सोडा भी दिया जाता है, जिससे मैदा की तेजाबियत खत्म होती है और ये हजम अच्छा करते हैं। ठीक हो गया सर। आपके इस जो शेड्यूल से हमने देखा कि अगर 20 केजी एक गाय सैलेज खा रही है, 4 किलो जो है ना वो वंडा खा रही है। वंडा आजकल जो है अच्छा जो वंडा है उसकी जो कीमत है तकरीबन 3600 रुपया है एक गट्टू का, मन का। ठीक है। तो उस हिसाब से अगर देख लें, अगर 4 किलो भी खाती है या 4.5 किलो भी खाती है, तो वो 400 450 का बनता है। यानी कि टोटल अगर एक्सपेंस लगाएं हम सैलेज का, वनडे का और प्लस तूड़ी वगैरह या मिनरल्स वगैरह दें, तो 1000 रुपए के करीब एक जानवर खा जाता है। ठीक है। अगर वो बदले में आपको 15 लीटर दूध भी दे दे, तो फिर भी आपको कम से कम 500-700 रुपए जानवर पर डे बचता है। और इसके अलावा इसका जो बच्चा होता है वो सबसे ज्यादा आपको बचा, बेहतर जो है आप ये समझते हैं कि जो वो ब्रीड आपकी है वो ज्यादा है, वो सबसे ज्यादा। ठीक है। अच्छा, ब्रीड की तरफ अगर आए तो ब्रीड में आप इसका सीमन रखवाते हैं, उसके बारे में कुछ बताएं, कौन सा सीमन रखवाते हैं? जी, मैंने एक पहले जो गाय ली थी उसका मैंने आपको बछड़ा दिखाया है, वो तकरीबन 1.5 साल का है। अच्छा, माशाल्लाह। वो सफेद नुकरा है। ठीक है। और थोड़ा सा उसकी माँ जो है वो इसमें क्रॉसिंग में है, तो इसलिए वो थोड़ा सा क्रॉस हो गया, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा है माशाल्लाह। मुझे जो भी मेरे फार्म में आता है सबसे पहले उधर देखता है। इसका एक और भी बछड़ा मैंने खुद उसका ब्रीड रखाया था, वो जंगवी है। सही है। उसकी भी मैं वीडियो आपको बनवा के दे दूंगा। अल्हम्दुलिल्लाह उसका भी बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। ठीक है। तो ये होता है सर आपके मेहनत पे, लगन पे, और आपको अच्छा गाइडर अगर आप डॉक्टर आपके अच्छे मिल जाए, क्योंकि डॉक्टर मोस्टली जो है वो आपको दिखाते कुछ और है, होता कुछ और है, क्योंकि हमने साल मेहनत करनी होती है। ऐसे ही है। साल बाद अगर हमें वो रिजल्ट नहीं मिलता ना, फिर उसका हमें जो है नुकसान है। यानी कि आपका कहने का मकसद है डॉक्टर वो जो सीमन बताए जिस क्वालिटी का हो, जिसका हो वही निकले, वही दे, तो फिर है उसका फायदा। क्योंकि मैंने 1-2 एक्सपीरियंस किए थे, डॉक्टर जो है बताते कुछ है, निकलता कुछ है। एक साल बंदा बड़ी केयर करता है उसकी बच्चे की, हमारी जो प्रोडक्ट है वो अच्छी आने वाली है, ब्रीड अच्छी आने वाली है, लेकिन अगर वो सही नहीं आएगी तो फिर आपका टाइम भी सारा टाइम भी है। लेकिन सबसे जो है वो मतलब जितनी बंदा तवक्को करता है, एक्सपेक्ट करता है, उससे ज्यादा जो है वो नुकसान शुरू होता है। ठीक हो गया। अच्छा मतलब सर, देखें अच्छी जो ब्रीड होती है, अच्छा सीमन होता है, वो मार्केट में आपको मिलता है एक मतलब 20,000 से लेकर 40,000 के दरमियान जो अच्छे ब्रीड है। ठीक है। मतलब उसमें नुकरा हो गया, ब्राह्मण हो गया, स्लगर हो गया, ये अच्छी ब्रीड है, इन पे काम करना चाहिए। और इनके लिए आपके पास टाइम होना चाहिए, आप खुद जाके परचेज करके अच्छी कंपनी से और डॉक्टर को साथ लेके जाएं, उसकी अच्छी आउटपुट है। ठीक हो गया। अच्छा सर, अब लास्ट में आपसे ये पूछते हैं कि एक गाय आज के टाइम पे जो आप बता रहे हैं, एक गाय कितने तक की मिल जाती है जो 20-1 लीटर दूध देती है, और कौन सी नस्ल की लेनी चाहिए?
सर आज के दौर में जो आज की मार्केट वैल्यू है, 20 लीटर दूध देने वाली गाय कम से कम 7 लाख या 6.5 लाख की है। यानी कि 7 लाख तक की है। जी जी ठीक है। और अच्छी ब्रीड लेनी चाहिए। इसमें हमारे पास जो ब्रीड में आता है वो हमारे पास हमारे इलाके में थोड़ा सा वो गर्मी पड़ती है, तो हम कोशिश करते हैं कि ये जो प्योर फ्रीजन होती हैं, जी जी, ये मतलब गर्मी बर्दाश्त नहीं कर सकती, इनके लिए एनवायरनमेंट होना चाहिए, कूलर्स वगैरह का बंदोबस्त होना चाहिए गर्मी में। सर्दी में तो वैसे ये बर्दाश्त कर जाती हैं, लेकिन हम कोशिश करते हैं कि हम थोड़ा सा क्रॉस लेके आए। क्रॉस होती भी थोड़ी सी सस्ती है और एवरेज दूध भी दे देती हैं। ठीक है। तो उसमें क्योंकि हमारा इलाका गर्म है और हम इतना फैसिलिटेट नहीं कर सकते, ये खुश्क या ठंडे इलाके की गायें होती हैं, प्योर फ्रीजन या ऑस्ट्रेलियन जो गायें होती हैं, जी जी जी, इनके लिए एनवायरनमेंट का खास होना जरूरी है। ठीक है। अगर आप ये लेना चाहते हैं तो ये मिल्किंग प्रोडक्ट इनकी बहुत अच्छी है। ये मिल्क मतलब 40-40 kg भी देती है। ठीक है। 40-40 kg भी देती है, लेकिन उसके लिए इनके पास एनवायरनमेंट होना लाजमी। ठीक है। लेकिन अगर जैसे अब जो हम आपसे पूछ रहे हैं एक देसी माहौल हो, जिसके अंदर मतलब फैन शावर इस तरह की मतलब लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, जी जी, स्टार्टिंग में उन्होंने 2-3 जानवर रखने हैं, जी जी, तो उसके लिए आप क्रॉस ब्रीड का लेना, उसमें ऑस्ट्रेलियन और दूसरा ये क्रॉस का होना लाजमी, ऑस्ट्रेलियन और फ्रीजियन का क्रॉस हो जाए। ठीक है। तो वो तकरीबन आपने बताया 6.5 से 7 लाख तक की, तकरीबन 5 लाख 5.5-6 लाख की आ जाती है। वो गाय पे डिपेंड करता है, क्योंकि मेरे पास जो गायें खड़ी हैं वो सारी क्रॉस में ही हैं। ठीक है। और अल्हम्दुलिल्लाह आज की मार्केट वैल्यू के लिहाज से 7 लाख 6 लाख 6.5 लाख। और सर कितने सूए वाली गाय लेनी चाहिए? फर्स्ट टाइमर लेनी चाहिए? फर्स्ट टाइम कोशिश ये करनी चाहिए कि अगर आपका पहला एक्सपीरियंस है तो आपको चाहिए कि आप वो गाय लें जो दूसरे सूए, जो दूसरा मरतबा सो रही है। उसकी एक तो वजह ये है कि जो शुरू में इब्तिदा में बछड़ियां होती हैं उस वक्त दूध नहीं देती। जब आप किसी से लेने जाएंगे तो आप उससे पूछ के लेंगे, यार ये लास्ट मरतबा जब ये सुई थी इसने कितना दूध दिया था, उससे आप वो कैलकुलेट कर सकते हैं, आइडिया कर सकते हैं यार ये इतना दूध देने वाली है। ठीक हो गया। और एक गाय से मैक्सिमम सूए कितने लिए जा सकते हैं? ये तो आपकी खुराक पे डिपेंड करता है। अगर आप अच्छी खुराक देंगे, उसको 7 मिनरल्स देंगे, तो वो आप उससे 7 भी ले सकते हैं, 8 भी ले सकते हैं। ठीक है। और खुराक से नहीं होगी, मतलब दूध आपको पता है कि कैल्शियम का होना इसमें लाजमी है, तो इसमें विटामिन्स का भी होना लाजमी है। जो चीजें आप इनको देंगे अच्छी देंगे, विटामिन्स देंगे, मिनरल्स देंगे, कैल्शियम वगैरह देंगे, तो ये मतलब आपको प्रोडक्ट भी अच्छी देंगे और सेहत भी इनकी ठीक रहेगी। अगर इनकी सेहत ठीक नहीं होगी तो फिर ये सूए भी कम हो गया। सर बहुत शुक्रिया आपका। शुक्रिया, थैंक यू। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो। उम्मीद करते हैं आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ मुलाकात करेंगे। तब तक अपने दोस्त शेख अब्बास को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।